નમસ્કાર શિક્ષક મિત્રો તથા વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ હાર્દિક સ્વાગત કરું છું આજે તમારા માટે લઈને આવી ગયા છે દ્વિતીય પેપર સોલ્યુશન મિત્રો આ વિડિયોની અંદર આપણે પેપરના તમામ પ્રશ્નોનું સોલ્યુશન જોવાના છે જેથી કરીને તમે છેલ્લે કોમેન્ટ કરી શકો કે તમારા કેટલા માર્ક્સ આવ્યા જો મિત્રો તમે પહેલી જ વખત આ ચેનલ પર આવ્યા હોય તો ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરજો અને બે લાયકન જરૂરથી પ્રેસ કરશો જેથી આનારા તમામ ધોરણના અને તમામ વિષયના પેપરના સોલ્યુશનની નોટિફિકેશન તમને મળતી રહે આ સાથે આ ચેનલ પર કેટલાક મજાના બાળબીને ગીત

बीजू कवि किस ने बांटने के लिए कहता है तो इंसान को त्रीजु शास्त्री जी के लिए धर्म कर्म क्या है तो धर्म ही कर्म है चौथु कवि ने साई शब्द का प्रयोग किसके लिए किया था तो भगवान के लिए किया था नेक्स्ट प्रश्न नंबर बी प्रश्नों के संक्षिप्त में उत्तर लिखिए पहलू कच्छ के गांधीधाम नगर की क्या विशेषता है तो औद्योगिक कारखानों का शहर है गांधी स्मृति तथा कंडला है। ये जो को कोई नहीं पाएगा और ने बीजा प्रश्न जवाब अपने नीचे से तो किसकी मुस्कान को कोई रोन नहीं पाएगा तो सर्वत्र समानता का भाव फैलाने पर लोगों के परस्पर नत्व की झुक खुशी होगी तब कोई किसी का ऊपर जुर्म कर उसके मुस्कान को रोद ही पाएगा अर्थात नष्ट नहीं कर सकेगा शास्त्री जी का संपूर्ण जीवन श्रम सेवा सादगी और समर्पण का अनुपम उदाहरण है शास्त्री जी कर्मा ईश्वर मानकर उसकी पूजा के रूप में श्रम करते थे देश और समाज की सेवा में उनका जीवन सार्थकता लगती है उन्हें सादा भोजन और सादा पहनावा ही पसंद था उन्होंने जो कुछ किया पूरी निष्ठा और लगन से किया उनकी विशेषता बहुत कम लोगों को पाई जाती कम लोगों में पाई जाती है यही तीजो प्रश्न से रहीम बड़े लोगों की क्या विशेषता बताते हैं तो रहीम कहते हैं कि बड़े लोग कभी अपने मुख से अपनी बड़ाई नहीं करते वे कभी बड़े बोला नहीं बोलते बड़ी बड़ी बातें कर अपना बड़प्पन दिखाना उनके स्वभाव में नहीं होता जैसा हीरा कीमती रत्न होता है पर स्वयं अपनी कीमत नहीं बताता उसी तरह बड़े लोग कुड़ान को कु, कभी अपनी प्रशंसा नहीं करते इंसान को बांटने का अर्थ क्या है सभी मनुष्य को समान दृष्टि से न देखना आ ऊँचा नीचा जाति पात गोरा काला आदि भेदभाव कर लोगों के अलावा अलगाव की भावना पैदा कर दी है सभी मनुष्यों के रख्या में एक ऐसी लाली माता था उनमें ऐसी भावनाओं की अनदेखी कर केवल उनके बाहरी स्वरूप पर ध्यान दिया गया है इस प्रकार इंसान का बंटवारा किया जाता है नेक्स्ट प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित परिचय को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए बराबर से तो नीचे प्रश्न जुसू हमारे प्राचीन ग्रंथों में घोड़ों की किन किन बातों की गाथाएं गाई जाती है तेरह प्रश्न जवाब से हमारे प्राचीन ग्रंथों में घोड़ों के बल शौर्य बुद्धि अनेक की अनेक गाथाएं गाई जाती है बीजो प्रश्न छे बोझ ढोना और सवारी के अलावा भी घोड़े हमें किस काम में आते थे तो इनो जवाब है अय किसी नाम में सेना में प्रशिक्षक गोड़ों की सहायता से घुड़ विशेष मोर्चों पर सफलता भी प्राप्त करते हैं प्राचीन काल से युद्ध के विवरण में घोड़ों की महत्वपूर्ण भूमिका कैसे रही है तो महाराणा प्रताप के घोड़े चेतक महारानी लक्ष्मीबाई का घोड़ा वीर अमर सिंह राठौड़ के घोड़े को भला कौन बोल सकता है तो उन्होंने अपने प्राणों का बलिदान देकर अपने स्वामी की रक्षा की थी चौथों किन किन घोड़ों को हम आज याद याद करते हैं तो हम चेतक महारानी लक्ष्मीबाई और वीर अमरनाथ राठौर के घोड़े को याद करते हैं पांचवों इन शब्दों के विलोभ शब्द लिखिए तो प्राचीन तो अर्वाचीन सफलता तो निष्फलता नेक्स्ट रूपरेखा के आधार पर कहानी लिखिए तो ही जे एक कंजूस के पास काफी सोना ना बक्से में भरकर खेत में गाड़ देना रोज रात तो आ मुद्दा पर वार्ता विद्यार्थी पता मौलिक विचारों ने आधार लखी सके निम्नलिखित परिषद का गुजराती में अनुवाद कीजिए विशाल भारत में अनेक दर्शनीय प्रांत है विशाल भारत में अनेक दर्शन योग्य प्रांत है સબકા અપના મહત્વ એવમ સૌંદર્ય બધા મહત્વ છે અને સુંદરતા છે ગુજરાત છે એક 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 રાજ્ય રાજ્ય ગુજરાત ગુજરાત કા વિશિષ્ટ જિલ્લા છેલ્લા કચ્છ ગુજરાતનો એક વિશિષ્ટ જિલ્લો છે કચ્છ જે ગુજરાત નો અંત રમણીય પ્રદેશ છે યાત્રીઓના માટે કચ્છ આકર્ષણ કે આકર્ષણનું કેન્દ્ર છે તા પ્રમાણે આપણે ભાષાંતર કરીશું નીચે દઈએ ગયા કાવ્યકો પૂર્ણ કર કે लिखिए तो आ काव्य आप नीचे आप से रात होने पर मैं निकलता सबको देता हूँ शीतलता रात होने पर मैं निकलता सबको देता हूँ शीतलता मुझे देख सबके दिल बहलते बच्चे मुझे पाने को मचलते सब कहते हैं मुझको मामा हर बालक है मेरा भांजा ये तो ये तो मैं तारों का राजा ने पंक्ति पूर्ण निम्नलिखित विषय पर पत्र लिखिए तो बीमारी के अवकाश के लिए कक्षा शिक्षक को पत्र लिखवा लिखने का है निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को भावार्थ लिखिए तो अभी राह तो शुरू हुए नावार्थ यहाँ पे अभी राह तो शुरू है मंजिल बैठी दूर है उजियाला महलों में बंदी हर दीपक मजदूर मजबूर है दुनिया के दुनिया में समानता की भावना फैलाने की अभी तो शुरुआत हुई है समानता का भाव पूरी तरह फैलाने में अभी बहुत प्रयत्न करने पड़ेंगे बिजली की रूहानी अभी केवल महलों घरों में ही है गरीबों के घरों में अब भी दीपक ही जल रहे हैं। नीचे दी गई परिस्थिति में आप क्या करेंगे इसके बारे में लिखिए तो महात्मा गांधी अपने स्वप्न में आए और आपको कौन कौन से प्रश्न पूछेंगे और महात्मा गांधी क्या क्या उत्तर दे महात्मा गांधी क्या क्या उत्तर देंगे तो आ विद्यार्थी मौलिक विचारों आदि लिखी सके प्रश्न नंबर ए के निम्नलिखित शब्द का समानार्थी शब्द देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए तो उद्यम तो मेहनत वाक्य विपत्त उद्यम कीजिए निम्न लिखित शब्द का विरोधी शब्द देकर वाक्य प्रयोग कीजिए जमीन तो आसमान जमीन में पेड़ उगते हैं आसमान में पंछी उड़ते हैं। निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए फूला न समाना बहुत खुश होना राकेश को इनाम लगने से भी नहीं समाया आशी व्यक्त वाक्यो बना भी सका निम्नलिखित कहा का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए अब पछताए क्या हुआ जब चिड़िया चुन गए खेत समय निकल जाने के बाद पछतावा करने से कोई फायदा नहीं होता રમેશ પરીક્ષા નાપાસ હો ગયા ખેત તા ગયા વાક્ય પ્રયોગ કરી શકાય પ્રશ્ન નંબર ગઈ શબ્દકો શબ્દકો ક્રમે લીખીએ તો અહીં પહેલાં આંગણ આવશે બીજામાં હિંસાન ત્રીજું ઉદાસ અને ચોથું ઉપર આવશે એટલે બીજાની અંદર પહેલું ગિરજાગર ઘાટી સટ્ટાન અને પ્યાસી ત્રીજાની અંદર પહેલું મુસ્કાન આવશે મંજિલ આવશે રેગિસ્તાન અને વિતાન ચોથાની અંદર પહેલું જગ ધરતી ભગવાન અને સાગર આવશે આ પ્રમાણે આપણે શબ્દ ક્રમમાં ગોઠવી શકાય પ્રશ્નમાં બાર એ નીચે દીએ ગયા શબ્દો કે ઉત્તર એક વાક્ય મેં લીખીએ નિમ્લખિત વાક્ય સંજ્ઞા પહેચાન કે ઉસ્કા પ્રકાર લીખીએ તો પહેલાની અંદર આશા છે સંજ્ઞા એમાં વ્યક્તિવાચક સંજ્ઞા આવશે બીજામાં સભા છે સમૂહવાચક સંજ્ઞા

પ્રવાસ તો આમાં વિદ્યાર્થી પોતાનો મૌલિક વિચારો લખી શકે છે ધન્યવાદ જો મિત્રો વિડીયો ગમે હોય તો વિડીયોને લાઇક કરજો કોમેન્ટ કરજો અને ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરજો જેથી આવનારા તમામ વિડીયોનું નોટિફિકેશન તમને મળી રહે આભાર